हेलो फ्रेंड्स, आज मैं काढ़ा बनाने जा रही हूँ। मेरे चैनल का नाम है किरण इंडियन फूड। काढ़ा सर्दी, खांसी और बुखार, बदन दर्द के लिए बहुत लाभदायक है। ये दालचीनी, अदरक, तुलसी, लौंग, अजवाइन, हल्दी, काली मिर्च, एक बड़ी इलायची है। इसको कूट के डालूंगी मैं। ये टोप रखी हूँ गैस पर। इसमें 1.5 गिलास पानी डाल रही हूँ। अब एक तुलसी डाल रही हूँ। ये मसाला है, सब कूट के डाल रही हूँ जो रखी थी। ये काली मिर्च है। ये लौंग, दालचीनी है, अदरक है। ये हल्दी है। ये गुड़ डाल रही हूँ। गुड़ बहुत फ़ायदा करता है सर्दी खांसी में। शक्कर नहीं डालने का, चीनी। अब इसको चला लेती हूँ चम्मच के द्वारा। ये पानी आधा जल जाएगा चलाते चलाते, तब इसको गैस बंद करूँगी। आधा पानी जल जाएगा तो मेरा काढ़ा बन के तैयार हो गया है। अगर काढ़ा मेरा अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू।